দিল্লিতে হতে চলেছে বিধানসভা নির্বাচন আর তার ঠিক আগেই রাজধানী দিল্লির আপ সরকারকে নিশানা করলেন কেন্দ্রীয় বিদেশ মন্ত্রী এস জয়শঙ্কর দিল্লির বর্তমান পরিস্থিতির জন্য তাকে লজ্জায় পড়তে হয় বলেই মন্তব্য করেন তিনি কেন্দ্রীয় বিদেশ মন্ত্রী বলেন আমি যখনই বিদেশ ভ্রমণ করি তখন আমি বিশ্বের কাছ থেকে একটি বিষয় লুকিয়ে রাখি সেই বিষয়টি কি এবং তিনি আরো কি বলছেন চোখ রাখবো একবার हर बार मेरे से पूछते हैं कि ये मुझे समझाइए आपके यहाँ बहुत बड़ी चीज़ें हो रही हैं हम जानते हैं कि लोगों को फ्री राशन मिलता है लोगों को घर मिलता है लोगों को बिजली मिलती है लोगों को पानी मिलता है लोगों को गैस सिलेंडर मिलता है और एक बड़ी माने संख्या इतनी बड़ी कि अगर आप देखें जितने लोगों को घर मिलता है पूरी जापान के आबादी से जाता है दुनिया के सामने रखता हूं पर मैं दुनिया से एक चीज में छुपाता हूं और ये मुझे छुपाना पड़ता है मुझे देश के बाहर जाकर शर्म आती कहने में कि भारत के राजधानी में घर नहीं मिलता भारत के राजधानी में गैस सिलेंडर नहीं मिलता भारत के राजधानी में जल जीवन मिशन पाइप पानी नहीं मिलता भारत के राजधानी में आयुष्मान भारत का दिल्ली आता है जो दिल्ली की छवि है वो तो भारत की छवि है रह गए और ये नहीं है कि दिल्ली पीछे रह गया, इसका मतलब है कि आप जो है दिल्ली के निवासी आप लोगों को अपना हक नहीं मिलता